IVM. Hello everyone, welcome. You're listening to a brand new episode of The Millennial Athlete with Tanvi and Shlok, a podcast of, for and by the millennials. I'm your host Shlok Ramchandran. And I'm your co-host Tanvi Lad. What's up Shlok? How was the day? Nothing much, Tanvi. As usual, you know, my Tuesday routines. Tuesday is the day we mostly record. 400 meters. But yes, 10, you know, 15, the routine continues. 20. The grind continues. How many sets did you... I'll leave that to our listeners' imagination. 10, 15, 20. I'm sure the track must have had holes in it, or it was burnt. The tar must have probably been seen by the end of your session. But... anyways, on another note, really happy to have with us today. We've been planning this episode for a really long time, and finally we have two of India's finest para badminton players on the show today, Pramod Bhagat and Sukant Kadam. So welcome to the show. Hello. Ha. So yeah, so Pramod Bhai and Sukant are possibly the poster boys right now of Indian para badminton. अभी फ्रेश एक फोटो शूट किए थे एक मैंने पहले काफी डैशिंग लग रहे थे दोनों. जस्ट टू गिव द लिसनर्स अ रन अप अबाउट प्रमोद एंड सुकांत. प्रमोद भगत प्लेज इन दी SL3 सिंगल्स एंड डबल्स कैटेगरी. टू टाइम वर्ल्ड चैंपियन इन मेन सिंगल्स एंड मेन डबल्स. अपने शब्द में इज अ वेरी होनहार बच्चा. ही वॉज नॉमिनेटेड फॉर द स्पोर्ट्स स्टार एसिस स्पोर्ट्समैन ऑफ द ईयर. In the 2019-2020 season, he ended up with 11 gold, 3 silvers and 4 bronze medals and was nominated for the BWF Male Badminton Para Player of the Year. Coming to Sukant, Sukant plays in the SL4 category. He had his breakthrough in 2019 World Championships where he won the bronze medal. And both are looking forward to the Tokyo Olympics, hopefully, end of this year. So, pehle, you know, shuruaat karte ki कैसे चल रही है तैयारी. आप लोग लखनऊ में हो काफी टाइम से. शुरू करता हूँ मैं प्रमोद सर से. प्रमोद सर, आपकी कैसे चल रही है तैयारी? हाउ आर यू फीलिंग? पहले तो सर मत बोलो कि आप भी एक अच्छे लेवल पे खेले हुए हो. अभी मेरे लगता है आगे भी और खेलेंगे. और इतनी इज्जत, आपको पता है कि इतनी इज्जत एज ए एथलीट को अच्छी नहीं लगती है. और अब आए अभी हमारे प्रिपरेशन पे तो बहुत अच्छा चल रहा है. हम एक प्लानिंग के थ्रू अभी कर रहे हैं. अपना सारा स्केड्यूल हमारा फुल प्लानिंग पे है कि हम ये प्लानिंग से ये करेंगे. स्टेप बाय स्टेप अपना ट्रेनिंग स्केड्यूल अपना सब प्लान कर रखे हैं कि हमें क्या क्या करना है और आगे हमारे क्या क्या इवेंट्स हैं. उस हिसाब से हमने टोटल प्रिपेयर कर रखा है. और स्पेशली अगर देखा जाए तो पैरा बैडमिंटन पहली बार पैरालंपिक में इंट्रोड्यूस हो रहा है, तो एक तरह से हमारे लिए एक बहुत ही बड़ा एक अपॉर्चुनिटी है और हम इस अपॉर्चुनिटी को मिस नहीं करना चाहते. सो दैट हम इसके लिए हम पूरी अपने जितने 100 का 200 एफर्ट हम देने के लिए अभी अपना 200 एफर्ट दे रहे हैं. और मुझे लगता है होप हम आगे जाके बहुत अच्छा करेंगे. और जो हमारा ट्रेनिंग शेड्यूल है अभी बहुत ही अच्छा ही चल रहा है. नहीं, कंटिन्यू सुकांत, आप बताइए आपके प्रिपरेशन कैसे चल रहे हैं? So the preparation is going really well. Even in the lockdown also, we were just thinking about Olympics only. And there was instability that sometimes we get the news that Olympic might get cancelled, Olympic might get postponed again. So there was news and there was uncertainty between us. But still our preparation was going really well. Right now we are in the national camp. And every opportunity we are getting to train our for the best version. So we are doing that. Because everyone is so excited about Olympics and there are so many hopes from us that we will definitely get few medals in the para badminton. So everybody is trying their best and the preparation is on the exact, right direction. Good to hear that both of you are, training hard at a national camp. But like we hear of, Gopichand when it comes to the national center, I think Gaurav Khanna sir has been, leading the charge, leading the brigade when it comes to para badminton.
badminton, and both of you have had an opportunity to train under him, and you know, he's accompanied you all to various tournaments as well. Can you take us through how, you know, what is his game, his style as a coach, as a mentor? Can you take us through that? ऐसे अगर गौरव सर का बताया जाए तो वो एक फ्रेंडली टाइप में ट्रेन करते हैं, ऐसे जो है पूरा ट्रांसपेरेंट रहता है उनके तरफ से हमें क्या इश्यूज है, और वो हमें अच्छी तरह से अंडरस्टैंड करते हैं, मतलब समझते हैं हमें, क्योंकि हमें बहुत सारे इश्यूज भी कभी कभी होते हैं कि हम ये कर रहे हैं, हमारे ट्रेनिंग में ये इश्यूज हो रहे हैं, तो वो अच्छी तरह समझते हैं एज ए फ्रेंड, एज ए ब्रदर की तरह हमें बहुत ही अच्छे से ट्रीट करते हैं, जिस कारण कि हम हमारे जो वर्डिंग है बहुत ही अच्छा है, एक तरह से देखा जाए रिलेशनशिप जो बोलते हैं वो बहुत अच्छा है हमारे एज ए कोच एंड स्टूडेंट के बीच में, और जिस कारण कि हम अच्छे से अपना ट्रेनिंग भी कर पाते हैं और आगे का जो प्रिपरेशन होता है उसमें हम अच्छा परफॉर्म भी कर पाते हैं। सुकांत, ओके, सो गौरव सर, आई विल से कि ही इज मोर डिसिप्लिन sometime he is, because I am the person who came really you know, I'll say ki I started playing at 2013, or Pramod Bhaiya and Manoj Sarkar, these players are playing since I think 2006, so I was very junior to them, and when I came to playing under Gaurav sir, he was more disciplined and more focused on the training. Yes, definitely. He's so friendly in outdoor, I'll say, and sharing with other thoughts ki kaisa hai, kya hai, hum kya share kar sakte. But he's more disciplined, and the environment he keeps very friendly, very transparent. He shares many things with us, and he takes many inputs from us where you need to work on something. Sometimes I feel that whenever I get irritated on the court or off court because of some issues or something, sometimes he understands and he handles the issues very smoothly, and that's why we are very friendly with him and performing really well under him. So basically, जो तुम बोल रहे हो कि वो old school coach type नहीं है, वो काफी एक modern new coach है, जहाँ पे अभी हम जैसे पहले coaches से रहते थे, हम किसी से बात नहीं कर पाते थे, खुल के किसी से बात ही नहीं कर पाते थे. Like my old coaches, I could never go and ऐसे freely talk to them, but इक्वेशन जो तुम्हारा गौरव सर के आते हैं कि तुम्हें कुछ भी चल रहा है तुम लाइफ में, तुम जाके ओपनली बात कर सकते हो, और एक काफी तुम्हारा एक ओपन कम्युनिकेशन है. Yes, yes, absolutely. To a certain extent. तो प्रमोद भाई के लिए मेरे लिए ये क्वेश्चन था स्पेसिफिकली, जैसे अभी सुकांत भाई बोले कि प्रमोद भाई हैज बीन इन द सर्किट फॉर अ वेरी लॉन्ग टाइम, बट पिछले 2-3 साल में देर इज बिन मतलब सडन राइज इन द इम्पोर्टेंस गिवन टू पैरा स्पोर्ट्स, एंड आपने पूरा कर्व देखा है. सो यू आई मीन आई रिमेम्बर इन 2010 2011 में कोई स्कोप नहीं था, मतलब ना कुछ मीडिया में कोई कवरेज था, बट सडनली नाउ 2018 2017 में यू सीन दैट राइज. हाउ हैज दिस होल कर्व बिन एंड हाउ हैज दिस होल एक्सपीरियंस बिन, एंड व्हाट डू यू थिंक इज वन ऑफ द मेन रीजंस कि आज पैरा एथलीट्स इज ऑन पार विद एनी एथलीट ऑफ एनी अदर स्पोर्ट. बेसिकली अगर बोला जाए तो दो पार्ट में पैरा बैडमिंटन का जर्नी को अगर मेरा थॉट में अगर मैं अपना जर्नी को अगर पैरा बैडमिंटन के साथ जोड़ता हूँ, दो पार्ट में हम इम्प्रूव कर सकते डिवाइड कर सकते हैं. 2013 के आफ्टर 2013 ना बिफोर 2013, उसके 2013 के बाद से पैरा बैडमिंटन का राइजिंग स्टार्ट हुआ, क्योंकि मुझे जो लगता है कि BWF के अंडर में बाई के अंडर में पहले बार पैरा बैडमिंटन इंक्लूड हुआ, और उसके उससे पहले नॉर्मली पैरालंपिक IPBC ये सब का अंडर में पैराबेंटन स्पेसिस चल रहा था. अलग तो इससे क्या हो रहा था पैराबेंटन, हाँ जनरली, तो उससे क्या हो रहा था कि पैराबेंटन का जो ग्रोअप है वो बहुत ही डिक्रीज था, क्योंकि जो अपॉर्चुनिटी मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा था, जैसे बहुत कुछ लैक कर रहे थे. 2013 के बाद में पैराबेंटन BWF में इंक्लूड हुआ, और उसके बाद से बहुत सारे चीज सिनेरियो चेंज हुए, जैसे कि अब जैसे एंट्रीज का जो होता है, पहले जैसे टूर्नामेंट सेप्टर हो गया, पहले टूर्नामेंट सेप्टर में नहीं आता था, हम जाते थे खेलते थे, खेलने के बाद नॉर्मली जब जाएंगे तब एंट्रीज होता था, उसके बाद सब पिक्चर बनते थे. आज अब जो है चेंजेस हो गए, रैंकिंग पहले बहुत रेयर था, साल में एक बार हमारा रैंकिंग अपडेट होता था कि हाँ ये साल में अपडेट हो रहा है, या हार्डली 6 मंथ अगर पकड़ ले जनरली दिया देखा जाता, 6 मंथ में रैंकिंग अपडेट होता था, हम 6 मंथ में देखते थे कि हाँ. और उस वक्त ये हमारा थॉट नहीं था कि हम रैंक 1 होना है कि रैंक 2 होना है, वो थॉट्स नहीं थे, हम खाली जस्ट
नॉर्मली टूर्नामेंट खेला करते थे और मुझे जहां तक याद है हार्डली ईयरली एक से दो टूर्नामेंट इंटरनेशनल इवेंट हुआ करते थे, हार्डली फोर। हार्डली मैं जब 2013 का पहले का बात बताऊं तो हार्डली 3 या 4 इंटरनेशनल इवेंट हमारे हुआ करते थे। जब BWF में आया तो BWF ने बहुत ग्रो अप किया, जैसे टूर्नामेंट सॉफ्टवेयर अपडेट होना हुआ, मंथली पहले क्वार्टरली हुआ, उसके बाद मंथली हुआ, अब सेम जैसे एबल बॉडीज का होते हैं वीकली, उस तरह का टूर्नामेंट का अपडेट हो रहा है। और टूर्नामेंट हार्डली मेरे लाइफ में, मैंने 2019 में 13 टूर्नामेंट्स खेले हैं, जैसे 13 कंट्री में पार्टिसिपेट किया और 13 टूर्नामेंट खेले हैं। सो दैट ये सबसे बड़ा रीजन है कि हम BWF में BWF के अंडर में आए, उससे हमारा अच्छा ग्रोथ हुआ। और जैसे आपने कहा मेंटर का बात, तो गौरव खन्ना सर भी आफ्टर 2013-2014 में उनका एंट्री हुआ था एज ए साई ऑफिशियल और नॉर्मली सिलेक्शन ट्रायल के हिसाब से वो आए थे। तो उस सब से उन्होंने जैसे उन्होंने एंट्री किया, स्लोली स्लोली उन्होंने बहुत सारे अपॉर्चुनिटी हमको प्रोवाइड भी किया, जैसे गवर्नमेंट से बहुत सारे चीज लैक हो रहे थे, जैसे आज हम टॉप में है, मैं सुकान टॉप में है, और जो अभी कैंप लगी हुई है, बेसिकली हम विदाउट कैंप में भी 2013 के पहले हम विदाउट कैंप में जर्नी किया करते थे। मतलब हमारा प्लान हुआ कि हाँ ये टूर्नामेंट जाना है। इवन मैंने, मुझे याद है, मैं 2010 का एशियन गेम भी विदाउट कैंप में गया हुआ। सो दैट, तो उससे क्या होता कि हमारा बहुत सारे जो प्रिपरेशन हो गया टूर्नामेंट में, क्या प्रिपेयर करना है, क्या करना है, हमें बहुत सारे लैक होते थे, जिस कारण कि हमें टूर्नामेंट में बहुत सारे फेसेस देखना पड़ा था। 2010 में आई थिंक मैं क्वार्टर फाइनल में मैं आउट हो गया था। सो दैट वो मुझे थोड़ा लैक करा था। उसके बाद जब 2010 के बाद सर का एंट्री हुआ, उन्होंने बहुत सारे कैंप, ये तो अभी कैंप हो, इससे पहले भी 3-4 कैंप हुआ है, जैसे कि 2015 में पहली बार हमारा कैंप लगा था गांधीनगर में, लगा था गांधीनगर का साई कैंप है, साई है, वहां पर हमारा कैंप लगा था। वहां से 2015 का वर्ल्ड चैंपियनशिप आई थिंक लंदन में हुआ था, तो वहां हमारा अच्छा रिजल्ट गया था। सो दैट एक तरह से अगर बोला जाए तो गौरव सर का भी बहुत ही भूमिका रहा है एज ए कम्युनिकेशन करने के लिए, कि क्या होना चाहिए, एक एथलीट को क्या करना चाहिए, क्या होना चाहिए उनका, एज ए अगर देखा जाए एज ए प्रोफेशनली उनको क्या क्या नीड्स है और वो क्या क्या कर सकते हैं। बहुत सारे स्पॉन्सर्स उन्होंने, मतलब ऐसे नॉर्मली अपॉर्चुनिटी मिलते थे बट ऐसा नहीं मिलते थे कि मतलब इग्नोर किया जाता बहुत सारा, तो वो सब में बहुत सारे चेंजेस आए थे। सो दैट मुझे लगता है कि 2013 के बाद बहुत ही ज्यादा पैरा बैडमिंटन का ग्रोथ हुआ। बेसिकली पैरा बैडमिंटन राइज, द मेन रीजन बिहाइंड द राइज एंड अवेयरनेस आई विल से कि वो इंक्लूड हुआ पैरा बैडमिंटन पैरालंपिक्स में। अब तक कैसा था कि वो इंक्लूड नहीं हो रहा था, जैसे भैया ने बताया 2013 में BWF ने टेक ओवर किया पैरा बैडमिंटन को, उन्होंने पहले सिस्टम जनरेट किया, बहुत सारे चीजें नए नए चीजें ट्राई की, बट 2016 में जब हमें पैरा बैडमिंटन इंक्लूड हुआ तब बाकी लोग बहुत अट्रैक्ट हो गए पैरा बैडमिंटन में, क्योंकि आप देखते हो कि हम कोई भी जाता है तो एक टूर्नामेंट में टीम जाता है तो कम से कम 9-10 मेडल मिनिमम आती है। बिल्कुल। सो रिजल्ट जब बार बार और टूर्नामेंट भी बढ़ गए जैसे, तो वो 2-3 रीजन है, एक तो पैरालंपिक इंक्लूड होना, फिर बाद में साल में 7-8 से ज्यादा टूर्नामेंट होना और उस टूर्नामेंट में सबका पार्टिसिपेशन होना। पहले बहुत कम लोग पार्टिसिपेट करते थे और बस मेन मेन टूर्नामेंट में पार्टिसिपेट करते थे, जैसे वर्ल्ड चैंपियनशिप हुआ या एशियन गेम्स हुआ, एशियन चैंपियनशिप हुआ, बट जब ओलंपिक में इंक्लूड हो गया तो सबको इम्पोर्टेंस पता चला और सब लोग अट्रैक्ट होने लगे, इवन स्पॉन्सर्स एंड फाउंडेशंस आल्सो। तो मुझे लगता है कि वो ओलंपिक इंक्लूड होने के बाद और BWF से अटैच होने के बाद ये बहुत अच्छा राइज हुआ, और फिर जैसे जैसे रिजल्ट आने लगा वैसे वैसे मीडिया ने भी थोड़ा सा हमें, मतलब आई विल से कि उन्होंने भी थैंकफुली कवर करना स्टार्ट किया, और वो एक चीज था कि अभी अवेयरनेस बढ़ गया। बेसिकली काफी गौरव सर आने के बाद काफी स्ट्रीमलाइन हो गई चीजें और आप बस अपने गेम पे ध्यान देने लग गए। मतलब और कोई चीजों की आपको इतनी टेंशन नहीं थी कि हमारा कैंप किधर हो रहा है, हमारी फंडिंग कहाँ से आ रही है। बेसिकली गौरव सर ने आके एक सिस्टम लाने की कोशिश की है। आई मीन देयर इज स्टिल अ वेरी लॉन्ग वे टू गो, इट्स नॉट दैट इट इज स्टिल अ परफेक्ट सिस्टम बट इट इज मच बेटर देन व्हाट इट इज। और अपार्ट फ्रॉम दैट आपने जैसे बोला है कि BWF के साथ पैरा बैडमिंटन का जो पार्टनरशिप दैट हैज बीन अ ह्यूज चेंज, आई थिंक बहुत सिमिलर है ये BCCI और विमेंस क्रिकेट के साथ भी। अगर आप देख सकते हैं विमेंस क्रिकेट का राइज भी तभी वापस शुरू हुआ जब वो BCCI क्या था, तो आई थिंक दैट इज द वे फॉरवर्ड।
और यू ऑल्सो गो स्पोर्ट्स और ओजीक्यू, सो ओजीक्यू सुकांत तुम ओजीक्यू के साथ हो और प्रमोद प्रमोद भाई आप गो स्पोर्ट्स के साथ हो. आई थिंक दिस इज a first time that OGQ and Go Sports in the past 2 years have started supporting para athletes. So I think we are seeing a little bit of change and hopefully you know the things just go on better from here. Sukant, you know you've been very vocal on Twitter about you know tum Maharashtra government mein you are an officer in the Maharashtra state government, but you've been very vocal for the fact that baki state ke baki khiladiyon ko उनके स्टेट गवर्नमेंट्स यू नो बहुत ज्यादा प्रमोट करते हैं या उनको बेटर जॉब देते हैं. आप आपने अभी रिसेंटली हिमा दास के भी जब ट्वीट हुई थी उस पर भी आपने रीट्वीट डाला था. थोड़ा डिटेल में जाए तो यू नो व्हाट इज योर थॉट बिहाइंड इट. वोकल अबाउट ऑल दिस इश्यू आई विल से कि मतलब ऐसा कुछ स्पेसिफिक नहीं है. आई वॉज ऑलवेज वोकल अबाउट ऑल द इश्यूज. ऐसा नहीं कि आप मतलब कुछ आउट ऑफ द वे जाके पूछ रहे हो कि जो मतलब जो डिजर्व कर रहे हो वही मांग रहे हो ना, ऐसे थोड़ी ना. एब्सोल्युटली मतलब ऐसा कुछ एक रीजन नहीं है. आई विल से जैसे अपने गवर्नमेंट में ही पहले अपने एथलीट्स को महाराष्ट्र के गवर्नमेंट के मतलब क्रिकेट देखा जाए तो बहुत ह्यूज सपोर्ट है और बाकी स्पोर्ट्स में कोई सपोर्ट ही नहीं था. तो मैंने पहले स्टार्ट किया था स्पोर्ट डिपार्टमेंट में बात करके. पहले तो कुछ एथलीट्स को पहले इनिशियली फंडिंग स्टार्ट हो गया तो बोलने से जब फर्क पड़ता है यू नो तो और बोलेंगे तो और फर्क पड़ता है उस टाइप का. फिर धीरे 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 बात किया मैंने. पैरा बैडमिंटन में भी हम तीन जन को उन्होंने अच्छा स्पोर्ट्स ऑफिसर का जॉब दिया, तालुका स्पोर्ट्स ऑफिसर महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने. गवर्नमेंट इज डूइंग वेरी गुड. आई विल नॉट से कि मतलब वहां पे कोई गुंजाइश है बट स्टिल एवरी एथलीट्स नीड मोर एंड मोर सपोर्ट टू रीच एन हायर एंड हायर लेवल. एब्सोल्युटली क्योंकि खर्चे तो कम होते नहीं. एब्सोल्युटली तुम जितने तुम्हारी लेवल उतनी बढ़ती है तुम्हारे खर्चे और बढ़ते हैं. राइट. इट इज जस्ट नेवर एंडिंग. आई गेट दैट. कंटिन्यू. और जॉब्स का वगैरह मतलब आई विल से कि गवर्नमेंट इज नॉट सो अपडेटेड ऑन द जॉब्स एंड ऑल दिस थिंग. मतलब मुझे लगता है कि हर साल जितने एटलीस्ट अच्छे अच्छे अचीवमेंट है उनको जल्दी से जल्दी जॉब मिल जाएगा कि दे विल स्टार्ट डेवलपिंग देयर सेल्फ मोर आई विल से मोर फास्टर देन कि वेट करे गवर्नमेंट के सपोर्ट का. सो दैट इज वाई आई यूज टू टॉक टू अथॉरिटीज. और मतलब मैं चाहता हूँ कि ज्यादा से ज्यादा डेवलपमेंट रहे और ज्यादा से ज्यादा एथलीट सपोर्टेड रहे तो definitely all or because अपने इंडिया में मुझे लगता है कि स्पोर्ट्स अगर हब बनाना है तो we need to start from our state, we need to start from our क्योंकि एक एक लेवल में जाने के बाद बहुत सपोर्ट है. I will say कि I agree yeah. और उसके नीचे बिल्कुल सपोर्ट नहीं है. तो I think कि सबको सपोर्ट मिलेगा तो बहुत ज्यादा से ज्यादा कॉम्पिटिशन बढ़ेगा और ज्यादा से ज्यादा I will say कि एथलीट्स आएंगे सारे स्पोर्ट्स में. बेसिकली वही तो इन हमारे एक अर्लियर एपिसोड में मैंने यही बोला था कि अगर तुम लेवल पहुंच जाते हो तब तुम राजा या रानी हो. सही बात है. लेकिन जब तक तुम नहीं पहुंचते हो तब तक तुम लिटरली एक बेगर जैसे सब जगह जाके पैसे दे करके मांगते हो. तो उसमें शायद से 100 में से एक निकल जाता है. बट अगर तुम्हें चाहिए कि आगे और प्रमोद भगत या और सुकांत कदम निकले तो यू नो यू हैव टू यू नो स्टार्ट ऑफ अपने घर से. एज सुकांत हैज क्लियरली मेंशन कि अपने घर से शुरू करो, अपने जोन से शुरू करो तो यू विल गेट ऑब्वियसली यू विल स्टार्ट गेटिंग मोर रिजल्ट्स. बिकॉज़ चाइना में और काफी एशियन कंट्रीज में काफी सिमिलर सिस्टम है. हर डिस्ट्रिक्ट में बैडमिंटन कोर्ट्स है, हर स्टेट में बैडमिंटन कोर्ट्स है और वहां से प्लेयर जाते हैं फिर नेशनल सिस्टम में और ऐसे जाके स्ट्रीमलाइन होता है. तो आई अग्री सुकांत जो तुमने बोला. ऑन दैट नोट वी विल टेक अ फर्स्ट ब्रेक. Stay tuned, guys. You're listening to The Millennial Athlete with Tanvi and Shlok. We'll be right back. Hello, everybody. Welcome to another great week on the IVM Podcast Network. If you're not following us on social media, please do. We're IVM Podcast on Twitter, Facebook, and Instagram. We'd like to thank the sponsors on the network this week, Siet Tires and The Whole Truth Foods. We really appreciate your support. So, on Cyrus Says, Sagarika Ghosh, journalist, columnist, author, discusses book she has written, her experiences from reporting about the Babri Masjid demolition back in the day, and the upcoming state election. Cyrus also had a great episode with Devdutt Patnaik last week. Do check that out.
Chuck narrates an interesting story about a company that shared its virtual expertise with other companies and empowered the virtual world. No, we're not going to tell you what the brand is, but go check out The Origin of Things. And Chuck also came back on Simplified this week from episode 200 onwards. He's back. Go check that out if you haven't had a chance to do so far. The Habit Coach Ashton was joined by Sapna Gopalkrishnan and his co-trekker on Mount Kilimanjaro. They recollect the trek's memories and Sapna talks about the challenges she faced. On All Things Policy, Rachit Chet talks to Sarthak Pradhan about Delhi's water crisis. This is due to the pollution of its major water source, the river Yamuna, and he discusses the case against the state of Haryana. We had Manish Dangi, Chief Investment Officer of the Aditya Birla Sun Life Mutual Fund, on Paisa Vaisa with Anupam Gupta. They discussed India's financial report card with reference to the past decade, the hits and misses, and what the future of investing is going to look like. And with that, let me get you back to your show. Welcome back, guys. You're listening to The Millennial Athlete with Tanvi and Shlok. We still have para badminton players Pramod Bhagat and Sukant Kadam with us. Pramod ji, मैं आपके आपके आपका Twitter feed जब देखती हूँ तो काफी inspire होती हूँ. आपके जो quotes रहते हैं, work on the mind, you know, go out and make things happen rather than waiting for opportunity to knock on your door. तो आपका राज क्या है मेंटल ट्रेनिंग के आपका आपका राज क्या है ये मेंटल आपका मेंटल गेम काफी स्ट्रांग लगता है मुझे बेसिकली देखा जाए तो हम स्टार्टिंग से ही हमको मेंटली बहुत स्ट्रांग होना पड़ता है कदम तो अभी फिलहाल ही आया हुआ है तब उसका जर्नी अगर देखा जाए तो 5-6 साल है बट एज अगर मेरा देखा जाए तो मैं बहुत ही हो गया मुझे 18-19 साल हो गए खेलते हुए स्पेशली पैराबैडमिंटन में तो एक तरह से मेरा एक बहुत लंबा जर्नी भी था और लाइफ हमें बहुत कुछ सिखा देती है कि जब मैं एज ए मैं एक मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करता हूँ और मेरे पापा हमेशा बोला करते थे वो भी बहुत मजाकिया रहते थे और बहुत ही फ्रीक्वेंट माइंड थे जैसे मैं फ्रेंड से बात करता हूँ उसी तरह मैं बात करता था पापा से भी तो मुझे लगता है कि एक हमको लाइफ से एक बहुत ही अच्छा सबक मिलता है कि हम अपने आप को कैसे मोटिवेट करें और कैसे फिकल माइंडेड रहे और कैसे करें और मैं जहाँ से बिलोंग करता हूँ एक विलेज है विलेज से वहाँ से आके यहाँ तक पहुँचना एक इम्पॉसिबल की तरह है एज माई थॉट जो मुझे लगता है क्योंकि मैंने भी बहुत ही एक टाइम था कि मैंने अपने 2000 आई थिंक मैं बताया था 13 के बाद हमारा बहुत कुछ चेंज हुआ था 2009 में मैंने बैडमिंटन छोड़ने का एक डिसीजन ले लिया था और मैंने एक साल नहीं खेला क्योंकि 2009 में मैं वर्ल्ड चैंपियन बना था एज ए यंगेस्ट एथलीट के हिसाब से और मैं बहुत ही जोश में था कि नहीं मैं सेकेंड ओलंपिक जो आई थिंक गौटमाला में हो रहा था 2011 का और मुझे पता चला जब 9 खत्म हुआ 10 में मैं प्रिपरेशन स्टार्ट किया था एक साल मैंने बहुत ही मेहनत किया और उसी वक्त पता चला कि पैराबैडमिंटन की टीम नहीं जा रही है 2011 का वर्ल्ड चैंपियनशिप तो मुझे बहुत ही एक खराब थॉट्स लगा कि मैं ये क्या कर रहा हूँ यहाँ पर कुछ अपॉर्चुनिटी नहीं है ना ही कोई स्कोप मिल रहा है मैं अपना टाइम वेस्ट कर रहा हूँ ऐसे और पापा भी मुझे बचपन में कहा करते थे कि बच्चे पढ़ो पढ़ो लिखो तो बनोगे नवाब तो वो थॉट्स मेरे दिमाग में आते थे कि नहीं हमें यही करना है कि थोड़ा पढ़ लेते हैं कुछ करेंगे ये करेंगे बट उसके बाद मैंने अपना थोड़ा ये किया था तो मुझे लगता है कि लाइफ हमें बहुत कुछ सिखा देती है जिस इसी वजह से मैं बहुत चिल रहता हूँ और मेरा एक हॉबी भी है कि मेरे पास जो एक्सपीरियंस है जो मैं 18 या 20 साल का जो एक्सपीरियंस मेरे साथ लेके चला हूँ मैं सबको शेयर करता हूँ इवन सुकांत को भी मैंने बहुत बार पकाया मेरा रूममेट्स है ये तो मैं इसे बहुत बार जो एक्सपीरियंस होता है कि कहाँ से मैच अंडर कंट्रोल रहता है फिर बाद में मैच हाँ से निकल जाता है सो दैट मैं उसे और एक इसीलिए वजह शायद मुझे लगता है कि सुकांत मेरे साथ रहना पसंद भी करता है क्योंकि एज ए हम दोनों पार्टनर्स भी नहीं है कि एक रीजन होता है कि हाँ डबल्स पार्टनर है तो हम रूम में रहे रूम शेयर करें और ऐसा रहे एज ए वो बहुत जूनियर भी है तो एक थॉट्स रहता है तो इसकी में जो मेरे मेरे लाइफ में जो बीता है मेरे साथ मैं वो शेयर करता हूँ और मैं अपने आप को कूल करता हूँ और मुझे लगता है कि सुकांत ने भी बहुत सारे चेंजेस मेरे साथ रह के किया है और इसलिए मुझे लगता है कि मैं इसलिए कूल हूँ और अपने जो एम है उससे फोकस हूँ क्योंकि मैंने बहुत ही बैकवर्ड देखा है और बहुत ही हाई लेवल भी देखा है जो तो सो दैट मुझे लगता है कि मैं इसलिए कूल रहता हूँ कि मैं हर वक्त अपना जो एक्सपीरियंस है मैं शेयर करता हूँ फीलिंग्स अपने अंदर नहीं रखता हूँ और
वही चीज मेरे को गेम में भी सपोर्ट करती है और मैं आगे आप होए आगे बढ़ते जाता हूँ। और मैं आई थिंक मुझे लगता है कि मैं पहला भी हूँ जो श्योर शॉट है कि मैं पैरालंपिक में क्वालिफाई कर चुका हूँ। ये भी एक रीजन है कि मैं चिल रहता हूँ। प्रमोद भाई का नाम करके हम चिल प्रमोद रखेंगे अब, चिल प्रमोद। सुकांत, ये दोस्ती, ये सीनियर जूनियर या ये सब मेंटोर मेंटी वाला ये कनेक्शन कब शुरू हुआ? और मतलब जैसे बोला क्या क्या, मतलब क्या क्या सीखने में मिला है तुम्हें ओवर द इयर्स यू नो बीइंग विद प्रमोद भाई? एक मिनट मैं बोलना चाहूंगा। एक्चुअली सुकांत ने मुझे 2 महीने तक डबल्स पार्टनर खेलने के लिए मुझे पुश किया था और मुझे लगता है कि वहां से एक बॉन्डिंग स्टार्ट हुआ। मैं मतलब वो पहली बार एंट्री किया था और मैं खेलता था तो वो भाई बोलता भैया मेरे साथ खेल लो, मेरे साथ खेल लो एज ए। तो मैं बोलता था देखेंगे सोचेंगे। एक बार हम 2016 में इंडोनेशिया में मिले थे और मेरा पहला ओपन टूर्नामेंट था, मैं कभी ओपन भी नहीं खेलता था तो मिले थे, तो वो वहां पर हमारा मुलाकात हुआ था। उसके बाद उसने मुझे बहुत ही फोर्स किया कि खेलते हैं और 2016 में फाइनली हमने प्लान किया कि खेलेंगे और एशियन चैंपियनशिप, वहां से हमारा बॉन्डिंग स्टार्ट हुआ। और बाकी सुकांत गो हेड। बेसिकली अगर मतलब वैसे देखा जाए तो मैंने फर्स्ट टाइम टूर्नामेंट 2013 में खेला था, तो जो एक फेज था पैरा बैडमिंटन का वो मैंने देखा ही नहीं है। एक फेज में मैं हूँ पूरा। सो 2013 में मैंने जब स्टार्ट किया तो पहले नेशनल खेला, तो नेशनल में मैंने मतलब प्रमोद भगत या मनोज सरकार और बाकी लोगों को देखा था। और इन दोनों का क्या था कि ये दोनों बहुत हाईलाइटेड थे, टूर्नामेंट जीते, 2013 में वर्ल्ड चैंपियन भी रह चुके थे डबल्स में ये, तो मतलब ये थोड़ा सा हायर लेवल पे थे और मैं जस्ट बिगिनर था। और जब मैं 2013 में, फिर 2014 में मैं उड़ीसा में खेलने गया था तो मैंने पहली बार देखा कि प्रमोद भगत क्या है। मतलब ऑब्वियसली लोकल सपोर्ट और ये सब चीजें देखने के बाद आई वाज शॉक कि अरे यार, मैंने बोला। और जेन्यूनली मतलब मैं फाइनल खेलने वाला था उड़ीसा में, तब मैं प्रमोद भैया से मिला था, मतलब हम दोनों फाइनल खेलने वाले थे तो हम पैसेज में खड़े थे। तो मैंने ऐसे ही भैया को पूछा कि कैसे खेलता है मतलब ओपोनेंट और क्या करे, ये ऐसे कैजुअल टॉक था, स्मॉल टॉक, उसमें भी स्मॉल टॉक, स्मॉल टॉक यू नो क्विक टॉक। क्विक टॉक में इन्होंने मुझे इतना सब बता दिया, मतलब क्या बोले कि पता है क्या, मतलब कुछ नहीं करने का, ऐसा करने का कि तुम एक काम करो, उसको यहाँ करो वहां करो, मतलब यू नो टॉकिंग लाइक अ फ्रेंड, मतलब बीइंग एन अ सच अ हायर लेवल और टॉकिंग टू दिस काइंड ऑफ अ टॉक गिव्स एन अ बूस्ट अप टू प्ले एन अ फाइनल। तो मैं बहुत एकदम सेफ हो गया, बहुत अच्छा खेला। एंड मतलब तभी से मैं बोलूंगा कि पहला इंटरेक्शन था, जो कि इन्हें याद भी नहीं है ये इंटरेक्शन। मैंने बहुत भाई को पूछा कि पहली बार भाई ने इतना ज्ञान दिया, वैसे कोई प्रमोद भाई को याद ही नहीं कि उन्होंने किन किन को ज्ञान दिया। सही बात है। तो फर्स्ट टाइम वहां मिले थे तो 2000 मुझे लगता है 2016 में जैसे पहला ओपन खेला था हमने इंडोनेशिया में, तब पहली बार भैया आए थे तो हम मिले, काफी चीजें शेयर की, यू नो इंटरनेशनल टूर्नामेंट में कितना टाइम मिलता है, बहुत सारा टाइम स्पेंड करने के लिए, तो बहुत सारी चीजें हमने एक दूसरे से शेयर की। उसके बाद एक महीने के बाद एशियन चैंपियनशिप था, 2 महीने के बाद। तो मैंने 2000 मतलब भैया वैसे डबल्स किसी के साथ फिक्स नहीं खेलते थे, तो मैंने पुश किया उनको कि यार भैया अपन खेलते हैं साथ में। सो ही वॉज कि यार मेरा मतलब ऐसा कुछ श्योर नहीं है, आई एम नॉट प्रीटी श्योर कि मैं जाऊंगा चाइना। आई सेड कि नहीं नहीं अपन चलते हैं, आप बताओ कैसा है क्या है, यू नो एवरीबडी माई थॉट वॉज टू बी प्ले विथ हिम बिकॉज कि वो एक बूस्टअप रहेगा, मेरा करियर को शेप करेगा एंड आई विल गेट मोर एक्सपीरियंस। और उस हिसाब से रिक्वेस्ट के बाद उन्होंने मान भी लिया बेसिकली, और हमने साथ में ट्रेनिंग किया डबल्स का और खेले, ब्रॉन्ज मेडल भी जीता। तो इट वॉज वेरी गुड एंड आई विल से कि मतलब कहीं पे हमने रीच किया और अच्छा एग्जीक्यूशन भी किया, तो वो अच्छा था। और 2016 के बाद एक बार डबल्स खेले, फिर मुझे लगता है 2017 में भैया थोड़ा डिस्कनेक्ट थे, मतलब भैया उड़ीसा में रहते थे, मैं पुणे में रहता था, सो इट वॉज ज्यादा इंटरेक्शन नहीं था। और 2017 में मैंने बहुत सारे इंटरनेशनल टूर्नामेंट खेल के वर्ल्ड नंबर 2 बना था, तो मतलब उस साइड से मैं जब वर्ल्ड नंबर 2 बना तो प्रमोद भैया भी मुझे लगता है वर्ल्ड नंबर 2 ही थे, 2 थे या 3 थे। तो जब मैं ऐसा बना तो मैंने फिर भैया से थोड़ा सा, और फिर हम 2017 में वर्ल्ड चैंपियनशिप साथ में खेले, कैंप हुआ
तो फिर वहां पे भैया को पता चला कि थोड़ा सा हमें ओपन टूर्नामेंट खेल के और सारे ज्यादा से ज्यादा चीजें करनी चाहिए। तो बहुत सारी चीजें एक्सचेंज की हमने, और मुझे लगता है सीनियर जूनियर का जो फासला था वो कभी हमने फील नहीं किया। वो रिस्पेक्ट हमेशा रहता ही हर चीज में, बट स्टिल ही ऑलवेज मुझे लगता है कि प्रमोद भैया हमेशा एज अ ब्रदर ही, बड़े ब्रदर की तरह ही गाइड करते रहे, बहुत ज्ञान देते हैं। आई विल से कि ये इंटरव्यू में भी यू विल गेट मोर यू नो नॉलेज अबाउट हिम एंड ऑल ओवर द वर्ल्ड, बट आई विल से कि ही इज वेरी नाइस पर्सन, वेरी काइंड पर्सन, और बहुत सारी चीजें है जो सीखने लायक है, जो सीखता भी हूं मैं। बहुत सारी चीजें होती है जहां पे मतलब ज्ञान सुनना ही पड़ता है बिकॉज ही इज सीनियर। बट डेफिनेटली पैरा बैडमिंटन में एक चीज ऐसी है कि everybody stays like a family, senior junior ऐसा कुछ ज़्यादा difference नहीं है, everybody stays like a family, everybody shares everything, even एकाद कोई हार भी रहा है ना तो इसको इतना डीच करेंगे बोलेंगे कि नहीं तू ऐसा कर वैसा कर, so next time उसको मतलब prepare करके ही आना पड़ेगा, मतलब वो डांट सुनने से बेटर है कि भाई मैं प्रिपेयर करके आऊं। तो इसकी वजह से बहुत अच्छा मुझे लगता है कि सब लोग परफॉर्म कर रहे हैं और सब बहुत अच्छा ट्रेन कर रहे हैं। इसी नाम पे सुपर कूल ज्ञानी प्रमोद बाबा की जय। एक मेरा एक शायद ऐसा इंटरव्यू हुआ था सौरभ पंत के साथ जो कॉमेडियन है, हाँ, तो उन्होंने भी मतलब इसी तरह कुछ मुझे कमेंट दिए थे, और उन्होंने कहा था कि जब अगर मेरा कोई शो होता है डेफिनेटली मैं बुलाऊंगा और आपसे मैं अपना एक शो कर। प्रमोद जी, आई हैड अ क्वेश्चन फॉर यू। सो सीन जूनियर्स में तो हम चलो अंडर 13 में रहते हैं तो अंडर 13 अंडर 16 में भी एंट्रीज डाल देते हैं, सिंगल्स डबल्स चार चार इवेंट्स खेलते हैं, बट सीनियर्स में जब हम ट्रांजिशन करते हैं तो वी हैव टू चूज वन इवेंट, यू नो आवर कोचेस टेल अस कि इंटरनेशनल लेवल पे यू कांट बी प्लेइंग टू इवेंट्स, उतना फिटनेस उतना प्लेइंग मॉर्निंग इवनिंग मैचेस इज डिफिकल्ट, सो यू हैव टू स्पेशलाइज, बट यू हैव मैनेज्ड टू you know ace both disciplines singles and doubles, can you take us through aapka physical training ka regimen kaisa hai, aapka diet kaisa hai, hamare listeners sunna chahenge। diet ke mamle mein bahut kharab hu actually main mera jo schedule hai pura hi mere ko dietitian bahut sare mere even dietitian mujhe bahut sare follow matlab ek chat bana ke dete hain ki ye khana hai aapko ye karna hai itna gram khana hai itna ye khana hai, but main kabhi follow nahi kiya। last mein dietitian khud bolte hain ki hum aapko option dete hain aap inme se koi bhi cheez khaiye, subah mein ye khaiyega breakfast mein ye khaiyega, so matlab last mein wo sab bhi ho gaya, aur definitely fayda to hota hai thoda bahut, aur main timely nahi khane se bhi mera जो डाइट है वो मेंटेन करता हूँ थोड़े से, क्योंकि एक हद पे जाके हमें थोड़े एनर्जी की जरूरत पड़ती है, क्योंकि हम मेरा बेसिकली जो है शेड्यूल पूरा बिगड़ा था, स्पेशली खाने में मेरा ज्यादा रुचि मतलब इंटरेस्ट नहीं है, मैं जो है स्पेसिफिक सिखाता हूँ, जैसे फ्रूट्स हो गए मेरे सिलेक्टिव फ्रूट्स है जो मैं खाता हूँ खाना में, मेरा सबसे फेवरेट फ्रूट्स है, मैं जूस है, और मतलब नॉर्मली ज्यादा इतना नहीं है कि जैसे अब जैसे सुकांत का ले लो, सुकांत खाने में मतलब वो खाता है तो बहुत एक घंटा बैठ के खाता है, पहले जो मतलब थाली भरेगा एक थाली खत्म होगा फिर जाएगा, मतलब उसके उसके साथ अगर डिनर पे अगर कहीं जाते हो ऐसे पार्टी देने के लिए तो पहले इसी को खिलाना पड़ता है कि पहले तू खा ले फिर हम बाद में खाते हैं। तो ये तो अलग अलग बात है। हाँ बट एक्चुअली आप जैसे श्लोक जी आपने भी खेला है गेम खेला है, आप कभी कभी ऐसे प्रैक्टिस में भी ट्राई करते हो सिंगल, आपका सॉरी आपका सिंगल इवेंट है ना, मे बी डबल्स तो अभी प्रैक्टिस में कभी सिंगल भी आप ट्राई किए होंगे, तो आपको टोटली डिफरेंट होता है, सिंगल्स में आपको रैली चलाना पड़ता है, डबल्स में अटैकिंग करके तो नॉर्मली आपको थोड़ा टाइम भी मिलता है, सो दैट एक्चुअली जब मैं स्टार्ट किया था तो आपको मैंने बताया कि मैं एज ए विलेज एरिया से बिलोंग करता हूँ, तो विलेज एरिया बेसिकली डबल्स ही खेलते हैं क्योंकि वहां चलता है हाँ खेलो ओपन खेलना है, ये कोटी कम रहता है ना, कोटी कम रहता है, एक्सेस ही कम रहता है, सही बोल रहे हो, एक कोट रहता है उसमें मारामारी होती है और डबल्स में लगे पड़े रहते हैं, तो स्टार्टिंग से मेरा डबल्स बहुत अच्छा था और मैं डबल्स अच्छा खेलता था, तो सो दैट जब मैं यहाँ पैराबैडमिंटन में आया तो मुझे अपॉर्चुनिटी मिला कि हाँ आप सिंगल भी खेल सकते हो, और यहाँ और एक इम्पोर्टेंट बात है कि हमारे में एज लिमिट कुछ नहीं है कि जैसे
आप जैसे होता है नॉर्मल में 13, 16, 19 और सीनियर, ऐसा है हमारे में एज लिमिट नहीं है, 13 भी है, 17 सब एक एज में खेलते हैं हमारे में। डिसेबिलिटी का डिफाइन होता है हमारा में, ये डिसेबिलिटी है तो ये कैटेगरी, अगर बोला जाए तो हमको एज के बजाय कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। जैसे सुकांत SL4 है, मैं SL3 हूँ, तो डिसेबिलिटी के हिसाब से जैसे आप में एज होता है, हमारा डिसेबिलिटी चल रहा है तो वो था। तो मैं जब एंट्री किया तो मुझे डबल्स में बहुत अच्छा लगता है। इवन मैंने अपने डिस्ट्रिक्ट में बहुत सारे ट्रॉफीज भी जीते हैं एबल बड़ी के साथ खेल के, तो वहां से मेरा एंट्री हुआ था। मैं आपको बताऊं तो एंट्रीज का, तो वहां पर मैं एक स्टेट इवेंट खेलने गया, तो वहां पर उन्होंने देखा और वहां से मुझे पैराबैडमिंटन के बारे में पता चला, मैं पैराबैडमिंटन पे आया। तो जब मैं आया तो वहाँ डबल्स मुझे, मैं डबल्स खेलता था नॉर्मली, सिंगल्स हमारा इतना नहीं था, बट मुझे अपॉर्चुनिटी मिला डबल्स खेलने का, तो मैं बोला चलो कोई बात नहीं ट्राई कर लेते हैं। और लकीली सिंगल्स भी मेरे अच्छे होने लगे, तो मैंने बोला चलो अगर भला हो रहा है तो दोनों खेलते हैं। और इवन मैंने लास्ट टाइम ट्राई किया था 2018 में, मैंने मिक्स डबल भी खेल डाला कुछ नहीं छोड़ा, सब खेल लिया नहीं छोड़ा सब। और मैं मिक्स डबल्स में भी मेरा सिल्वर मेडल आया, ऐसा नहीं कि उसमें पार्टिसिपेंट नहीं थे, बहुत अच्छे अच्छे पार्टिसिपेंट थे, बट मेरा है कि मैं डबल्स खेलता था तो मैं मतलब खेल गया अच्छे से उसके बाद से मैंने कभी मिक्स में डबल्स नहीं खेला, मिक्स में नेशनल में कभी पार्टिसिपेट नहीं किया, बट वो था खेलना। और इवेंट मैं अभी भी जा रहा हूँ दुबई, मेरा आई थिंक आफ्टर 10 डेज हमारा दुबई में इवेंट चल रहा है, पहला आफ्टर कोरोना हमारा इवेंट होगा, उसमें भी मैं 3 इवेंट खेला हूँ, सिंगल डबल मिक्स डबल्स। तो जो पूरे एक साल में नहीं खेला वो सारी कसर आप पूरी निकालना चाहते हो, मतलब जो एक साल टूर्नामेंट नहीं खेला, मैं कोर्ट पे रहूंगा, मैं नहीं छोड़ रहा कोर्ट मैंने एंट्री फी भरी है फेडरेशन, मैं पूरा लेके ही जाऊंगा। डेफिनेटली मतलब क्या है ना कि अगर आप प्रमोद भैया के साथ रहते हो ना, यू नीड टू बी वेरी केयरफुल ऑन योर डाइट, क्योंकि ये कभी खाना पसंद नहीं करेंगे तो जब मिले तब मौका खा लो, अदरवाइज ये खाने का मुझे लगता है कि एक बार हम ब्राजील जा रहे थे, तो ब्राजील जाने के टाइम पे ना ऐसा हुआ कि हम फ्लाइट बहुत लॉन्ग जर्नी था, तो मैं भैया के साथ पूरा कैंप में था और फिर हम जा रहे ट्रैवल कर रहे थे, तो पहले जाने के टाइम पे कैसा था कि मैं फूड वगैरह मतलब सिलेक्ट करके खा रहा था वगैरह, भैया बस जूस, कोई आता था जूस कोई तो भैया को मैंने बोला अरे खाओ, बोले अरे नहीं नहीं खाने से पेट खराब होता है, नहीं अच्छा नहीं होता है ये, सो ही गिव्स मी उसका भैया का ज्ञान, तो मैंने बोला चलो ठीक है। फिर जाते हम गए ब्राजील में खेले वगैरह और वापस आ रहे थे, तो मतलब 2 हफ्ते में भैया ने मुझे इतना चेंज कर लिया था कि आने के टाइम पे भैया थोड़ा बहुत खा रहे थे, मैं बोलता था नहीं मुझे नहीं खाना है, नहीं मुझे नहीं खाना है मतलब यू नो इतना इम्पैक्ट पड़ता है। नहीं नहीं एक बार ऐसे हुआ था, मैं खुद ताजुब हो गया इसको जो बता रहा है, मैं सही में देखा मुझे यार कुछ खा नहीं रहा है, मैं कुछ थोड़ा बहुत लेके खा रहा था, इसको देखा तो ये मतलब जस्ट कान में हेडफोन डाल के अपना सोया हुआ है, मतलब जब भी आता मैं उठा रहा है कुछ खा ले, नहीं भैया नहीं खा हुआ, तो मतलब होता है मतलब कि कोई अगर किससे मोटिवेट हो जाए तो और अगर मैं फिटनेस का बताया तो एक्चुअली क्योंकि हम जनरली अगर विलेज एरिया से बिलोंग करते हैं तो आपके में पॉजिटिव एनर्जी बहुत ज्यादा होती है एज कम्पेयर टू सिटी के लड़के हो गए, तो मेरे में बचपन से बहुत एनर्जी था और मैं बचपन से ही बहुत बदमाश था, देखा जाए मेरे मम्मी पापा बोलते हैं बहुत बदमाश था जब मैं छोटा था, तो मुझे गोल अभी आप देख रहे हो सिंगल हड्डी में, मैं पहले बहुत मोटा था, मुझे अगर मैं बहुत मतलब मुझे भोला भोला मेरा एक निकनेम भी हो गया था, बहुत मोटा था, सो दैट वहां पर और मेरे को जब भी नहला के सुलाते मैं नीचे आके रोल करने लगता था, तो बचपन से ही मैं मतलब फिटनेस के मामले में बहुत स्ट्रांग था तो यही है, इसलिए क्योंकि विलेज एरिया से आते हैं तो हमारा डेफिनेटली हमारा हार्डवर्क स्टार्टिंग से हमारा हार्डवर्क बहुत फास्ट रहता है, हम अपना सब कुछ मेंटेन करके चलते हैं, फिजिक्स ये सब, तो यही है। क्या बात, बिल्कुल मतलब काफी दिख रही है कैमेराडरी तो काफी स्ट्रांग है, और मैं यही उम्मीद करता हूँ कि आने वाले टाइम में आप बहुत मेडल लाए,
और पैरालंपिक में जैसे तुमने बोला फ्यू मेडल्स नहीं बहुत ज्यादा मेडल्स लाए, और बिकॉज मैं तुमको तुम दोनों को और सुकांत को काफी टाइम से जानता हूँ, तो मेरी बस यही उम्मीद है कि मतलब तुम जाओ गोल्ड लाओ और यू नो तुम्हें सब मिले. तन्वी, आर यू गुड और यू वांट टू आस्क एनीथिंग मोर? वन लास्ट क्वेश्चन टू सुकांत. You had put out a tweet post your I think this was after Basel, Swiss, after coming back from the World Championships, right? That Narendra Modi sir, please do acknowledge the fact that we have also come back with 12 medals. Of course, PV Sindhu's achievement was, you know, she had become world champion, she had finally won a gold medal, so it was a historic achievement. But the para team had also come back with 12 medals. How did that go? Did you get to meet Modi ji? How was that interaction like? Actually, Tanvi, that's in actually we got two opportunities to meet Modi sir. एक बार मुझे लगता है कि जब हम एशियन गेम्स से आए थे तब हमें मौका मिला था, और फिर क्या हुआ कि मैं एशियन गेम्स में मैंने प्लान किया था कि मैं एशियन गेम्स से सीधा डेनमार्क जा रहा था, डेनमार्क ओपन था तब. तो मेरा क्या हुआ कि मुझे पता ही नहीं था कि एशियन गेम्स में मेडल मिलने के बाद यू विल गेट फेलिसिटेड फ्रॉम पीएम मोदी सर एंड ऑल. तो मैंने अपना फुल सेटअप रखा था कि एशियन गेम्स खत्म, क्योंकि मैं जस्ट जापान से आया था, एशियन गेम्स खेला और फिर मैं डेनमार्क जा रहा था. एंड वेन आई वेंट टू एयरपोर्ट तो सब फेलिसिएट वगैरह करने आ गए, और दैट मोमेंट आई गॉट एम्बैरस कि अरे मैं क्यों जा रहा हूँ डेनमार्क, मुझे मोदी से मिलना है, मोदी सर से मिलना है. तो आई थॉट बट अब क्या, मैंने सब बुकिंग्स करके रखा था, तो आई वॉजेंट एबल, आई एम नॉट इन अ सिचुएशन टू कैंसल ऑल दिस थिंग. सो आई वेंट टूर्नामेंट, आई वोन द टूर्नामेंट, बट आई वॉजेंट सेटिस्फाइड कि मुझे मिलने को नहीं मिला. देन अगेन मुझे लगता है कि जब हम वापस आए तो वर्ल्ड चैंपियनशिप के टाइम पे फिर मुझे मेडल मिला था, तो दैट टाइम आई वांटेड टू मेट मोदी सर की, मतलब मिलना है एक बार, यू नो एवरीबॉडी वांट्स टू मीट देयर प्राइम मिनिस्टर. तो मेरा यही थॉट था. तो मैंने जब ट्वीट किया तब किरण रिजिजू सर ने अच्छा रिस्पॉन्ड करके मतलब मिले अब सब ये कर दिया था. तो उस टाइम पे मेरा एक ही थॉट था कि मतलब मोदी सर से मिलना है. बट एक्चुअली हमें बुलाया भी था एक बार, मतलब मोदी से पीएमओ से कॉल आया था, हमें बुला भी लिया था, बट तब हमारा ऐसा था कि हम टीम टुगेदर नहीं थे, सब लोग अपने अपने घर चले गए थे, मतलब थोड़ा लेट हो गया था. सो इट वॉज सैड मोमेंट, बट आई हैव स्टिल होप कि मैं मिलूंगा. अरे अरे बिल्कुल मिलोगे, क्यों नहीं मिलोगे, अभी तो बहुत खेलना बाकी है, और अब तो पैरालंपिक आ रहा है. खुद मेडल आएंगे, खुद पीएमओ से एक और फोन आएगा कि आओ राष्ट्रपति भवन और मिलके, और होपफुली मतलब प्रमोद भाई को तो ऑलरेडी अर्जुन अवार्ड मिल चुका है, और सुकांत भाई आपको शिव छत्रपति मिला है, बट यही उम्मीद है कि आप भी और अच्छा खेलो और आपको भी अर्जुना मिले, और प्रमोद सर आप और अच्छा खेलो, आप अर्जुना से और ऊपर जाए, आपको पद्मश्री पद्मभूषण भी मिले. खत्म करने से पहले मैं सोचा कि एक लाइट मोमेंट पे थोड़ा एंड करते हैं शो, तो एक गेम खेलेंगे, हु नोज योर रूममेट बेस्ट. ठीक है, तो मैं ना पांच क्वेश्चन पूछूंगा. ठीक है, पांच क्वेश्चन पूछूंगा मैं, पहले प्रमोद भाई को पूछूंगा सुकांत के बारे में, अगर आंसर सही दे दिया तो सुकांत भाई सिर्फ थम्स अप देंगे, ठीक है, और सही बोलेंगे, और अगर गलत दिया तो नो करके या तो गलत, ठीक है, और फिर उस हिसाब से जो बेटर जानता है, सेम क्वेश्चन रहेंगे, मैं पहले ही बोल रहा हूँ. ठीक है, ओके. तो पहला क्वेश्चन प्रमोद भाई को, सुकांत कदम का बर्थडे. ये बहुत डिफिकल्ट था, दो दो बर्थडे. ऑफिशियल वाला नहीं पता एक्चुअली ये कौन सा बर्थडे में क्या करता है. एक बार बर्थडे में विश किया मैं, एक बर्थडे में दूसरे बर्थडे दूसरा आ गया, दूसरा का नोटिफिकेशन, मतलब ये किसका बर्थडे है, बोला ये स्कूल का है और ये मेरा रियल है. मैं बोला क्या करना. क्या है सुकांत बर्थडे? मेरा रियल वाला 9 सितंबर है. चलो तो इसके साथ ऑफिशियल 9 में 9/11 9 मई. ओ 9 मई.
चलो तो इसके साथ आप जीरो स्कोर पे हो। सेकंड क्वेश्चन आपका है, सुकांत का फेवरेट एक्टर कौन है? एक्टर, इसका एक्टर तो मुझे लगता आप मतलब एक्ट्रेस बोल रहे हैं कि एक्टर बोल रहे हैं? नहीं मतलब जनरल रखते हैं हम यहाँ पे, मतलब एक्टर एक्ट्रेस भी होती है एक्टर भी होता है, मतलब अगर आपने सही एक्टर बोला सही एक्ट्रेस बोली और उसने हाँ बोला तो आप पॉइंट जीत गए। महाराष्ट्र की है, मुझे पता रहा नाम उसका मेरे दिमाग में आया था, क्या था, सॉरी एक्चुअली मुझे चलो गेस करो, अब तो गेस कर दो और क्या। बहुत डिफिकल्ट है क्योंकि ये मतलब हर बात पे कल इसको इसको याद करता है कल दूसरे को याद करता है। जिस दिन एक मूवी देख के आएगा बोले ये बेस्ट बेस्ट आई लाइक दिस हीरो हीरो ये सब बोलता है, उसके बाद फिर अगले दिन फिर कुछ दिखता है फिर बोलता है ये अच्छी है। गेस तो करना पड़ेगा। महाराष्ट्र का है, मैं ठीक से याद नहीं है क्या नाम है, एक्टर एक्टर मिथिला पालकर। हाँ मिथिला पालकर। अच्छा मेरे को लगा अमोल पालेकर बोलने वाले थे। नहीं, ऐसे कुछ है, पालकर ही है कुछ ऐसे नाम से ही बता रहा था। सुकांत सही है जवाब? नहीं है, गलत। इसी के साथ 0 out of 2। चलो थर्ड क्वेश्चन थोड़ा इजी पूछेंगे, सुकांत का होम टाउन। होम टाउन बालेवाड़ी सांगली, सांगली में जॉब करता है। चलो ओके, सो ये मुझे ही पता है ये सही है, तो 1 out of 3। फोर्थ क्वेश्चन है, सुकांत का इक्विपमेंट स्पॉन्सर। ये भी 2 है इसकी। कुछ भी यार। पहले रिसेंटली योनेक्स में था, उसके बाद लीनिंग में आया, लीनिंग में हम दोनों गए थे, बट मैंने योनेक्स चूज किया, इसने लीनिंग लिया, हम दोनों का प्लान था लीनिंग लेने का, बट सो दैट अभी रिसेंटली अभी ये किसी में नहीं है क्योंकि इसका जो कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो चुका, फ्री एजेंट है। चलो आंसर तो सही है, हम दोनों सुपर ड्राई को बहुत पसंद करते हैं। तो 2 out of 4 मतलब फ्री एजेंट है जो सही है, तो ऑल स्पॉन्सर्स आउट देयर, सुकांत भाई पैरालंपिक्स के पहले फ्री एजेंट है, तो अभी ले लो, जल्दी ले लो भाई, मतलब फिर बाद में मिलना मुश्किल हो जाएगा। ठीक है लास्ट क्वेश्चन, सुकांत का सबसे फेवरेट पास्ट टाइम, सुकांत सबसे ज्यादा मतलब जब कोर्ट में नहीं रहता रूम पे क्या करता है? सोता है। ये एक्चुअली क्या करता है ना, अब इसका अब कभी कभी क्या होता है कि अब हम दोनों सोए हुए हैं तो ये बोलता है भैया उठो भैया उठो, मैं बोलता हूँ तू उठ तू उठ, और सबसे भारी चीज ये होता है कि हम अगर रूम में है और कोई बेल बजा दिया तो उठना मुश्किल है, 5 मिनट डिस्कशन में रहता है। तो इसके रूम में सोना सबसे बेस्ट है। सही है, गई सही है, सही है। बीइंग एन इंजीनियर मुझे बस एक ही चीज अच्छा है इंजीनियरिंग का कि सोना, किसी भी पोजीशन में सो सकता है, मतलब कितना भी आवाज हो कुछ भी हो सोना इज बेस्ट थिंग। चलो 3 out of 5 नॉट बैड, मतलब मैं सोचा जिस हिसाब से आपके फर्स्ट 2 गए, मतलब फर्स्ट 2 गए मेरे को लगा कि मतलब पासिंग मार्क भी नहीं होंगे 50% भी नहीं होंगे, बट 3 out of 5 नॉट बैड। बट आपने क्वेश्चन का लेवल कम कर दिया ना, लेवल थोड़ा मैंने अभी सेम क्वेश्चन आपको भी आएंगे ना, तो मतलब मैं सोचा थोड़ा इक्वल रख देता हूं, मुझे लगता है यही जीतेगा क्योंकि मैंने इतना पकाया कि इसको A to Z सब पता है, फिर भी देखते हैं। ओके तन्वी यू कैन गो फॉर द क्वेश्चंस विद सुकांत। Which is Pramod's favorite city on like a tour, okay. Tournament wise or favorite yeah. city outside India? Favorite city Tokyo. Is it right? Okay. क्या बात है? क्या बात है? 1 out of 1. Started off with a bang. अरे नहीं, इसलिए आप सुपर ड्राय देख के आपको समझ में आता होगा कि choice मेरा था। पसंद हम दोनों की हो गई है। Okay. His favorite idol, मतलब can be a sporting idol or non-sporting? Idol.
बैडमिंटन नॉन बैडमिंटन? मुझे लगता है कि बैडमिंटन नॉन बैडमिंटन, बैडमिंटन में देखा जाए तो आई से कि ही इज हिज ओन आइडल, मतलब ये किसी को फॉलो नहीं करते हैं, ही इज ओन आइडल बैडमिंटन में. मुझे लगता है कि माइंडफुलनेस के लिए या कामनेस के लिए ही, मतलब ही लाइक्स टू बी फॉलो महेंद्र सिंह धोनी, बट फॉर एनी स्केड्यूलिंग और एनी आइडल फॉर द बैडमिंटन ही इज हिज ओन आइडल. क्या ये सही जवाब है? क्या बात है, टू आउट ऑफ टू. माय गॉड, दिस इज अमेजिंग. ओह गॉड, मैंने अपने जीवन की सारी गाथा है इसमें बता दी है, तो मतलब और कुछ बचा नहीं है. बट मेमोरी भी एक बात होता है, मेमोरी में रखना बहुत इंपॉर्टेंट है उसे. क्वेश्चन नंबर थ्री. क्वेश्चन नंबर थ्री इज प्रमोद्स फेवरेट फूड, फेवरेट क्विजीन बिसाइड्स जूस. अगर जूस नहीं है तो फ्रूट है, बट आई विल नॉट से फ्रूट क्योंकि वो दोनों बहुत ही रेगुलर फूड है. मुझे लगता है कि उनको यू नो मैकडोनल्ड्स वगैरह जाते हैं ना, सो यू डोंट लाइक एनीथिंग, बर्गर वगैरह कुछ नहीं आता, बट उसके साथ जो फिंगर चिप्स आते हैं ना वो उन्हें बहुत पसंद है. सो बस कहीं पे भी जाओ, मतलब इफ यू गो एनी लेवल ना, पहले पूछेंगे हाँ फिंगर चिप्स है क्या, हाँ फिर एक प्लेट. तो ही लाइक दैट ओनली. फूड के मामले में इज वेरी यू नो, मतलब मैंने ऐसा कोई देखा नहीं है आज तक, कोई भी एथलीट इवन कि जिसने मतलब कोई मतलब नॉन वेज नहीं खाते है, वेज में भी मतलब ज्यादा हैवी खाना नहीं पसंद करते यू नो, मतलब अगर प्रोटीन लेना है तो वेज में तो हैवी तो खाना पड़ेगा ना, बट स्टिल ही यूज ओनली यू नो जूस फ्रूट दिस काइंड ऑफ अ डायट विच इज वेरी गुड आई विल से, बट क्या है ना जीना है तो थोड़ा और खाना पड़ेगा. योगी योगी है आप, योगी सात्विक एकदम आपका, फ्रूट्स ड्राई फ्रूट्स नट्स. बट ये रॉन्ग है, मुझे खीर पसंद है. क्या क्या पसंद है? खीर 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 स्वीट. ओके चलो मैं टू आउट ऑफ थ्री. एक एक और दो चार पूछ दिए ऐसे डिफिकल्ट. ओके क्वेश्चन नंबर फोर. क्वेश्चन नंबर फोर ओके, विच वॉज द फर्स्ट इंटरनेशनल टाइटल दैट ही वन? ये अच्छा अभी पकड़ा, अभी पकड़ा. फिर भी इसे याद होगा, फिर भी मुझे लगता है डिफिकल्ट है क्योंकि मैंने बहुत बार इसको बताया है. बट अरे नहीं यार, 2006 का कौन याद रखेगा यार, स्पेसिफिक गेम्स. यस स्पेसिफिक मेडल नहीं था उसमें, मेरा मेडल नहीं था, मेडल पहला मेडल. अरे मेडल का कंडीशन नहीं था, कौन सा खेला था पूछा था ना. नो हिज फर्स्ट इंटरनेशनल टाइटल. टाइटल नहीं यार मुझे कुछ आया अभी, मैं पास्ट में 2013 के बाद का पूछो यार, ये मतलब आई वाजंट देयर. पॉइंट तो है, वैसे तो ये भी बोल सकते जब आप पैदा हुए थे तब ये भी नहीं था. अरे यार मैं पॉइंट टू बी नोटेड, पॉइंट टू बी नोटेड माय लॉर्ड. यार ये थे मुझे लगता है कि वर्ल्ड चैंपियनशिप 2007 का. चलो देना है नहीं देना है, दे देते हैं चैंपियनशिप. चलो दे दो, 3 out of 2007. हाँ 2007 में आई थिंक थाईलैंड में था, थाईलैंड वर्ल्ड चैंपियनशिप मेरा ब्रोंज आया था पहली बार. वैसे देखा जाए तो 2007 में मेरे को बैडमिंटन का बी भी नहीं पता था. मैं 9th में था, हाँ 9th में था, और जब मैं भी विलेज एरिया में ही था. सो और ये पास्ट के बारे में ज्यादा बातें नहीं बताते, बहुत सीक्रेटिव है, वही चीज बताएंगे जो तुम्हें जाननी है. जितना बताने से जिसका इसका फायदा वही बताऊंगा ना. चलो फाइनल क्वेश्चन फॉर द विन, फाइनल क्वेश्चन फॉर द विन इज व्हाट इज हिज ड्रीम गोल इन बैडमिंटन? पैरालंपिक गोल्ड ऑब्वियसली, क्योंकि मतलब जितना भी एफर्ट किया है आज तक उन्होंने 18-20 साल, इज नॉट अ स्मॉल जर्नी आई विल से, क्योंकि यहाँ तक पहुंचने के बाद कोई भी गेस कर सकता है कि चलो प्रमोद भगत मेडल जीत सकता है ओलंपिक में, गोल्ड जीत सकता है,
बट टू द स्ट्रगल बिटवीन 18 ईयर्स इज वेरी लॉन्ग, और वही एक एम है और वही एक चीज है कि बहुत सारी चीजें इनको करनी होती है, बट देन ही अगेन कंट्रोल इट्स. क्योंकि मुझे एक मोमेंट याद है 2019 में ही गॉट अर्जुन अवार्ड, सो इन्हें पता नहीं था कि अर्जुन अवार्ड मिला है. सो वर्ल्ड चैंपियनशिप में हम जब बासल में लैंड किए तभी रिजल्ट आया था अवार्ड का. आई थिंक साई प्रणीत एंड प्रमोद भी बोथ गॉट अवार्ड, अर्जुन अवार्ड. तो अर्जुन अवार्ड मिलने के बाद इनको बहुत कॉल आ रहे थे, आई विल से कि मतलब फोन रख ही नहीं पा रहे थे, कॉल पे कॉल. पहले 10-15 मिनट इन्होंने बहुत कॉल अटेंड किया, और उसके बाद ही आई डोंट नो व्हाट ही डिड एंड ही कंट्रोल्ड हिमसेल्फ, और सीधा उन्होंने एक नंबर देना स्टार्ट कर दिया कि मेरे इनसे बात करो आप, राइट नाउ आई एम इन द वर्ल्ड चैंपियनशिप. तो एक दो इंटरव्यू दिए बस, एंड देन ही अगेन एंड इवन इन इंटरव्यू ऑल्सो ही सेड कि नहीं यार मैं अभी राइट नाउ आई वॉन्ट टू फोकस ऑन वर्ल्ड चैंपियनशिप, बिकॉज दिस इफ आई वोन दिस टूर्नामेंट देन आई विल क्वालिफाई फॉर द पैरालंपिक. सो बहुत सारी चीजें कॉम्प्रोमाइज करते हैं उस चीज के लिए. सो एक ही टारगेट है, और बहुत ऑब्वियस क्वेश्चन था आई विल से. बस रुला हुई क्या तो एक्चुअली वो थर्ड वाला एक्चुअली इसको आंसर नहीं देंगे क्योंकि उसने 2009 बोला, तो वी विल गो बोथ हैव डन 3 आउट ऑफ 5. टाई हो गया मतलब पैर रखेंगे बोथ. नहीं यार टाई हो गया, होना चाहिए बोथ नो ईच अदर 65%. ये सही है. एक टाई ब्रेकर क्वेश्चन पूछना कोई भी रैंडम. चलो I'm confident मैं जीत सकता हूँ. टाई ब्रेकर रैंडम, बहुत ही रैंडम. नहीं मेरे लगता है इसे बंद कर देना चाहिए, क्योंकि जो जो जीतेगा वो रात को सोने नहीं देगा दूसरे को. तो मुझे लगता है ले एक टाई ब्रेकर बहुत इजी क्वेश्चन. पहले प्रमोद सर को पूछूंगा, सुकांत भाई का फेवरेट कलर. क्योंकि बोलता नहीं हूँ ये बोलता नहीं है ना तो. अब तू चूज कर लो. मैं बहुत जगह देखा हूँ रेड का, तो मुझे लगता है रेड होगा, बट आई एम नॉट श्योर. Yes or no? No. क्या है फिर? Green. Option एक दो. मुझे ब्लू और ग्रीन पसंद है, बट रेड नहीं. नहीं, बट बाद में आंसर दिया. प्रमोद भाई का फेवरेट कलर? मुझे लगता है उनको ब्लैक पसंद है. अब शरीर ही काला है. नहीं मतलब ऐसा नहीं. अभी भी कैमरे में मैं काला ही दिखता हूँ. देखो अभी भी आप काला तो मतलब और नेचुरल है. नेचुरल मतलब नेचुरल से हम कभी भाग नहीं सकते. आंसर सही है, बेसिकली आंसर सही है. सुगान भाई इसी के साथ आप नो योर रूममेट चैलेंज जीत गए हो. होपफुली हमको जल्दी स्पॉन्सर मिले ताकि हम कुछ हैम्पर भेजे. तो यार दोस्तों स्पॉन्सर्स प्लीज यार द मिलियनेयर एथलीट विद तन्वी एंड श्लोक को स्पॉन्सर करो, अपने गेस्ट को कुछ हैम्पर भेजे ताकि खुश रहे और आगे वाले सीजन में भी आए. एनी मैसेज यू वुड लाइक टू गिव टू एनी अपकमिंग एथलीट, फॉरगेट पैरा नॉर्मल एनी एथलीट, योर वन एडवाइस फ्रॉम बोथ ऑफ यू टू एनी एथलीट? बेसिकली अपने एम पे मेरा जो बोलना है, जो न्यू जनरेशन है जो अभी स्ट्रगल कर रहे हैं, हम भी वो दौर बिता के आ चुके हैं जो हम किए हैं. हम नहीं चाहते कि दोबारा भी करें. बहुत सारे ऐसे टाइम आते हैं कि हम अपने आप को गिव अप दे देते हैं. जैसे कि मैंने कहा कि 2009 में मैंने डिसाइड किया था कि मैं बैडमिंटन छोड़ दूंगा. सो दैट मेरा एक ही है जो अभी स्ट्रगल कर रहे हैं, जो कर रहे हैं. डेफिनेटली आप अपने जो एम है उस पर कंटिन्यूसली उसी पर फोकस करिए और अपना बेस्ट देते रहिए, तभी जाके आप एक सक्सेसफुल बनेंगे. क्योंकि हर्डल्स तो बहुत आते हैं, हर्डल्स को जो क्रॉस करके जाता है वही चैंपियन बनता है. और मुझे लगता है कि मैं कुछ थोड़ा बहुत so that ये मेरा. सुगान भाई मैं मैसेज दूंगा कि I'll say कि जो अपकमिंग जनरेशन है डेफिनेटली अभी कंपटीशन बहुत अच्छे से बढ़ रहा है, विच इज अ गुड थिंग. क्योंकि जितना ज्यादा कंपटीशन मिलता है उतने अच्छे लेवल तक प्लेयर्स बनते हैं और परफॉर्मेंस आता है. सो कीप ट्राइंग, और ऐसा कोई मतलब एम नहीं है जो हासिल नहीं किया जा सकता. यू नीड टू जस्ट कीप ट्राइंग अंटिल यू अचीव इट. और कोई भी एम होता है तो उसको पार्ट्स में डिवाइड करो, गो स्टेप बाय स्टेप, टेक स्मॉल स्टेप एंड डेफिनेटली यू विल अचीव इट. क्या बात है. Awesome. ओके सो थैंक यू सो मच श्लोक एंड तन्वी फॉर इनवाइटिंग अस टू द ग्रेट. I always, I don't know, but I have listened all the episodes. I like the Kashyap Bhaiya and Jwalas.
it was very nice to know their a few things. I think Kashyap bhaiya was said that you cannot forget few matches. Yeah. You need to go on with that. So that was very good moment, and I lost many matches. I think bhaiya sab jeette hai to unko ye feel nahi hoga, but I lost many close matches and many important matches. And that's very true ki you need to go with the that loss and you need to leave with that result. Definitely that gives you motivation to do much better, but you cannot forget that matches and that results. Thank you so much. You both are doing really great. I think this is badminton. As a badminton player, I will say ki the things you are doing is very nice. Thank you so much. Sponsors koi kar lo abhi, thanks. Mera koi sponsor nahi. Chalo padhiya. That is very we really feel nice, happy that another badminton player is appreciating us, because we started it with that intent in mind, and happy to know that you are listening and learning from all the greats that we've had on the show. Yes, definitely, because actually kya hai na ki for example इंटरेक्शन होता ही नहीं है बहुत सारे प्लेयर्स के साथ. आई विल से कि बहुत सारे अच्छे अच्छे प्लेयर्स होके चले गए. अब साइना दीदी जैसा सार कोई मूवी तो नहीं निकाल पाएगा. सो टू नो अबाउट देयर एंड बीइंग क्लोज विद कश्यप भैया, मुझे लगता है कि श्लोक भैया हैज अनफोल्डेड मेनी पॉइंट्स इन दैट इंटरव्यू. सो इट वॉज वेरी नाइस टू नो हिम, बिकॉज आई थिंक मैंने जब बैडमिंटन स्टार्ट किया था 2012 में, ही वॉज द ओलंपियन. Or he was very nice at that time, so I was looking at him and definitely this is very nice, because to get to know other athletes' hurdles and the struggle. हमारे जैसा सब funny वाला interview मुझे नहीं लगता सब कोई देते होंगे, but definitely बहुत सारी चीजें सीखने को मिलती है. जैसे मुझे लगता है कि श्लोक तुमने जो माइकल जॉर्डन का डाला था सीरीज, if you remember, so मैंने लॉकडाउन में वो देखा था. It was very nice कि being an athlete. The last dance, yeah. बहुत अच्छा था. I enjoyed that and got lot of motivations from him. So this kind of a things we need to get interacted with everyone, which is very nice. भैया को कुछ बोलना है? I'll take my leave. Thank you so much. मुझे मैं कुछ बोलना है, but थैंक यू श्लोक जी और तन्वी जी, आपने बहुत ही अच्छा मतलब एक क्या बोलते हैं एक स्टार्टअप दिया है कि सबको इंट्रोड्यूस करेंगे. और मुझे अच्छा लग रहा है कि हम आपके साथ ये अच्छा एक टाइम स्पेंड करते हैं. थैंक यू वेरी मच. थैंक यू सो मच. आवर प्लेजर. द प्लेजर इज ऑल अस. On that hopeful note, we come to an end of another episode of The Millionaire Athlete with Tanvi and Shlok. If you like this podcast, don't forget to check out other interesting podcasts on the IVM network. You can listen to all of them on the IVM podcast app or ivmpodcast.com. You can also follow IVM on their social media handle, that is @IVMpodcast on Twitter and Instagram. You can reach out to me on Instagram and Twitter. My handle is @shlokh95. And you can write to me on @tanvilad93 on Instagram and Twitter. Finally, thank you so much, Sukant bhai and Pramod bhai. It's been our pleasure. You've come on our podcast. You continue to inspire us. You continue to show us that you always have something to look forward to. Keep inspiring, keep winning. Even if there is no medal, I hope, I'm wrong and, you do get a medal. There is so much more to look forward. And I just look forward to your matches in Dubai and many, many more medals and many, many meetings with the PM coming your way. Thank you so much. Until then, ciao. We shall be back very soon with another fresh episode of The Millionaire Athlete with Tanvi and Shlok. Thank you, everyone. Namaskar, dear friends. My name is Ashish Vidyarthi. Life, as you know, is a journey. And you and I, travelers, how can we celebrate this travel? I have a podcast for you, Begin the Journey. I share stories and moments from my life. Do tune in every Monday and Thursday to listen to my podcast on the IVM Podcast website, app, or wherever you get your podcast from. Cheers. We live in an age of disruption, of immense change in every aspect of work, life, and business. But is the old way of doing things truly dead?
And are we ever going to stop saying the new normal? Join me, Varun Dugirala, on Advertising is Dead every Tuesday as I talk to entrepreneurs, leaders, creators, and change makers from across business, media, marketing, and beyond to dig a little deeper into how we got here, what we're doing now, and where we're headed. You can catch all the episodes of Advertising is Dead on the IBM Podcast website, app, or wherever you get your podcasts from.